हेलो एवरीवन। तो आज हम बोट का हेडफोन का अनबॉक्सिंग करने वाले दोस्तों। तो ये मैंने अमेज़ॉन से मंगाया है दोस्तों, तो आज ही मेरे पास आया है। तो इसका मैं सुबह सुबह अनबॉक्सिंग का वीडियो डाल रहा हूँ दोस्तों। तो ये देखिए, जैसे मैंने अमेज़ॉन पैकेट में से निकाला तो ये देखिए पूरा बॉक्स निकला और साथ में उसके बिल है दोस्तों। तो ये बिल है उसका, जो मुझे हार्डली 1000 रुपये में पड़ा है अमेज़ॉन से, क्योंकि ये 1400 का अभी करंटली प्राइस 1400 है। आप अमेज़ॉन या फ्लिपकार्ट पे सर्च कर सकते हैं जी दोस्तों। ये बोट का रोकर्स 255 है, जहाँ पे यहाँ देख सकते हैं पीछे कुछ इसके स्पेसिफिकेशन लिखे हैं दोस्तों, जैसे कि वाटर रेजिस्टेंट हो गया, HDMI हो गया दोस्तों, तो वो पूरा लिखा है। इसका दोस्तों इसको हम अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या है दोस्तों। आपने बहुत सारे देखे होंगे बोट के अनबॉक्सिंग, लेकिन ये मतलब ये परचेज़ किया हुआ है दोस्तों, तो ये बहुत ही अच्छा होने वाला है। तो ये देखिए दोस्तों, इसका जो पैकेजिंग है ना, देखिए कितने अच्छे से इन्होंने कंपनी वालों ने पैकिंग करके दिया है दोस्तों। तो इसको साइड में रखते हैं और यहाँ पे हम देखते हैं कि और क्या क्या हमको मिला है दोस्तों बॉक्स के साथ। तो ये देखिए चार्जिंग केबल मिला है, जो कि USB माइक्रो USB है, टाइप C नहीं, माइक्रो USB केबल है। ये कुछ ईयर टिप्स है दोस्तों, जो कि साथ में इन्होंने दिए हैं। और उसके बाद दोस्तों आगे देखेंगे तो हम लोग ये थोड़े बहुत क्विक स्टार्ट गाइड है, ये थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन है। उसके बाद दोस्तों ये वारंटी कार्ड है, वारंटी कार्ड का मैं आपको बता दूं, और ये छोटे मोटे मतलब इन्फॉर्मेशन वाले हैं दोस्तों। तो वारंटी कार्ड का मैं आपको बता देता हूं कि वारंटी कार्ड ऐसा है ना दोस्तों कि 1 साल का वारंटी मिलता है इस पर। तो इसको साइड में रखते हैं दोस्तों, ये सब प्रोडक्ट मिला। तो अब आते हैं हम अपने असली हेडफोन की तरफ दोस्तों। जो ब्लूटूथ का ईयरफोन मिला है वायरलेस वाला ना दोस्तों, ये देखिए बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। ये देखिए मैं पूरा मतलब वायर को ऐसे टर्न कर दे रहा हूँ, इतना बेंड कर दे रहा हूँ, तो भी कुछ हो नहीं रहा है दोस्तों। और यहाँ पे साइड में कुछ इसके मतलब दिए हैं दोस्तों, प्लस और माइनस का। तो यहाँ से हम दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे बोट का ब्रांडिंग दिया है लेफ़्ट साइड में। और ये देखिए दोस्तों ईयर टिप्स दिए, देखिए कितने ही प्रीमियम क्वालिटी के हैं। तो ये मुझे बहुत ही अच्छे लगे, इसका साउंड क्वालिटी हर एक चीज़ दोस्तों बहुत ही अच्छा लगा। मैं यूज़ कर रहा हूँ, तो इसमें बस अनबॉक्सिंग दे रहा हूँ दोस्तों। कुछ दिन के बाद मैं आपको इसका पूरा रिव्यू देने वाला हूँ एकदम अच्छे से दोस्तों। इसका साउंड क्वालिटी, कॉल क्वालिटी कैसा है, हर एक चीज़। और ये देखिए दोस्तों यहाँ पे कीज़ दिए हैं। तो ये इसका ईयरफोन है, जो कि किस साइज़ का है दोस्तों। तो यहाँ से पूरा ईयरफोन देख सकते हो और ईयर टिप्स भी देख सकते हैं, कितना अच्छा है और कितना प्रीमियम क्वालिटी का है दोस्तों। बहुत ही अच्छा लग रहा है। और ये इसके टिप्स है दोस्तों, प्लस माइनस, और बीच में ऑन ऑफ का बटन है दोस्तों, जिससे हम ऑन ऑफ करके कनेक्ट कर सकते हैं। और ये हमारा माइक्रो USB वाला पोर्ट है दोस्तों, जहाँ से हम उसको चार्ज कर सकते हैं। तो इसका कुछ इन्फॉर्मेशन दे दूँ दोस्तों, तो ये पूरा इसका अनबॉक्सिंग हो गया दोस्तों। इसमें हर एक चीज़ बहुत ही अच्छे से दिया हुआ है दोस्तों, और बॉक्स भी बहुत अच्छे से पैकेजिंग किया हो। तो ये पूरे सारे प्रोडक्ट हो गए दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। बाय बाय।